भारत में बिस्कुट बनाने वाली केवल दो कंपनियां ही फेमस हैं। एक है मारीगोल्ड, दूसरा है पार्ले जी। एक कप में जाता नहीं, दूसरा जाता है तो वापस आता नहीं। जानते हो कैसे बनता है ये गोल्ड का बिस्किट? अभी बताता है भाई, अभी बताता है। आप ज्यादा खाते हैं बिस्किट। बिस्कुट, बिस्कुट का मतलब क्या है? बिस्किट का मतलब क्या है? रथ चाहिए क्या औरत को? औरत को चाहिए गोल्ड का बिस्किट। शेयर करो उन सभी के साथ जिनको आप गोल्ड का बिस्किट देना चाहते हैं।